नमस्कार। अभी बारिश के बाद बुखार, सर्दी, खांसी, गले में खिचखिच होना, बदन दर्द और माथा में दर्द होना काफ़ी आम समस्या रहती है। इन लक्षणों के साथ आजकल बहुत सारे मरीज़ अस्पताल आ रहे हैं और बहुत सारे मरीजों में कोरोना वायरस का भी एक डर मन में रहता है कि कहीं मुझे बुखार, सर्दी, खांसी जो हो रहा है वह कोरोना वायरस के चलते तो नहीं हो रहा है। इससे मेरी आगे क्या और परेशानियां हो सकती हैं। मेरी परेशानी के चलते क्या मुझे अस्पताल में भर्ती होना पड़ेगा। इससे मेरे परिवार पे क्या असर पड़ेगा। क्या ये बीमारी आपस में फैल सकती है। ऐसे तमाम सवालों के साथ हर मरीज डॉक्टर से मिल रहा है। तो मैंने सोचा है इस विषय पे आप लोगों के ही कॉमन सवाल को जवाब दिया जाए। तो सबसे पहले आप लोग ये समझिए, जो हमसे सवाल पूछा जाता है कि आखिर कोरोना वायरस के लक्षण क्या है। तो कोरोना वायरस एक वायरल इन्फेक्शन है और इसके लक्षण हैं बुखार, खांसी, बलगम आना, थकान होना, सांस की तकलीफ, बदन में दर्द, गले में खराश, नाक से पानी या छींक आना। ये सारे कोरोना वायरस के लक्षण हो सकते हैं। अब दूसरा सवाल जो मरीज पूछते हैं कि क्या हर आदमी को जिनको बुखार, सर्दी, खांसी आ रहा है, क्या उन्हें कोरोना वायरस हो सकता है? या जो कोरोना वायरस जिनको होता है, क्या उनमें सारे लक्षण आते हैं? तो इसका उत्तर है नहीं। लगभग 80% लोगों में कोरोना वायरस के लक्षण नहीं आते हैं, या लक्षण आते भी हैं तो मामूली से रहते हैं। इसलिए ऐसा हो सकता है कि बहुत लोगों को कोरोना वायरस का इन्फेक्शन हो और उन्हें पता भी न चले। इसकी भी पूरी संभावना है, क्योंकि 80% लोगों में कोरोना वायरस का इन्फेक्शन बहुत ही हल्का रहेगा या नहीं रहेगा। जो 20% जो बचे हैं उनमें 15% ऐसे हैं जिनमें इसके लक्षण थोड़ी ज़्यादा सीवियर होती है और उन्हें अस्पताल जाना पड़ सकता है, और 5% ही ऐसे होते हैं जिनमें बहुत ही गंभीर लक्षण आते हैं, जिन्हें हॉस्पिटल में एडमिट या आईसीयू की जरूरत पड़ती है। अभी तक के रिपोर्ट के मुताबिक जो गवर्नमेंट ने जो डेटा जो पब्लिश किया है, उसके मुताबिक बुखार जो होता है वह 27% में देखा गया, खांसी 21% में, गले में खराश 10%, सांस फूलना 8%, कमजोरी 7%, नाक बहना 3% और अन्य लक्षण 24% लोगों में देखा गया। इसीलिए ऐसा जरूरी नहीं है कि सारे मरीजों को बुखार आए, सर्दी हो, खांसी हो। तो क्या बिना बुखार, बिना खांसी के कोरोना वायरस की बीमारी हो सकती है? हाँ, ऐसा बिल्कुल हो सकता है कि जैसे मैंने बताया कि 80% लोगों में इसके लक्षण बेहद मामूली से होते हैं।